इस चिड़िया का थूक हजारों डॉलर्स में बिकता है और वजह जानकर दिमाग घूम जाएगा। दरअसल नेस्टिंग सीजन आते ही स्विफ्टलेट नामक एक छोटी सी चिड़िया दीवारों पर थूकना शुरू कर देती है, और वो भी एक जीनियस वजह से। और ये लकड़ी या पत्तों से नहीं बल्कि अपने थूक से ही पूरा घोंसला बनाती है। धीरे धीरे वो थूक गुफा की छत पर जम जाता है और बनता है एक नाजुक चांद के आकार जैसा घोंसला। लेकिन असली पागलपन तो इंसान करते हैं। वो खतरनाक गुफाओं में उतरते हैं सिर्फ इन थूक वाले घोंसले को निकालने के लिए, वो भी इतनी सावधानी से कि एक भी घोंसला टूटे ना। फिर इन्हें घंटों तक साफ किया जाता है और तब जाकर बनता है एक जेली जैसा पदार्थ जो दुनिया की सबसे महंगी डिशेस में इस्तेमाल होता है।